हंसती खेलती जिंदगी को युद्ध का रण बना लिया। हंसती खेलती जिंदगी को युद्ध का रण बना लिया। हमने एक गैर को जीने का कारण बना लिया। हंसती खेलती जिंदगी को युद्ध का रण बना लिया। हमने एक गैर को जीने का कारण बना लिया। अब वो गैर था तो उसका दगा देना भी लाजमी था। अब वो गैर था तो उसका दगा देना भी लाजमी था। हम ही ने खामखा अपने खुशहाल जीवन को मरण बना लिया। हम ही ने अपने खुशहाल जीवन को मरण बना लिया। बहुत शुक्रिया। आगे कुछ शेर पढ़ता हूँ, सुनिएगा। कि मोहब्बत की मेरी उठा करके अर्थी, मोहब्बत की मेरी उठा करके अर्थी, चले हो वफा के तराने सुनाने। मोहब्बत की मेरी उठा करके अर्थी, चले हो वफा के तराने सुनाने। कहीं और जाकर के ढूंढो बसेरा, मिलेंगे ना तुमको यहाँ पर ठिकाने। शुक्रिया। कहीं और जाकर के ढूंढो बसेरा, मिलेंगे ना तुमको यहाँ पर ठिकाने। मैं बेबस था लाचार था फिर भी तुमने, मैं बेबस था लाचार था फिर भी तुमने, किया ताज़ा जख्मों को जो थे पुराने। मैं बेबस था लाचार था फिर भी तुमने, किया ताज़ा जख्मों को जो थे पुराने। फिर आखिर बहा ही दिया तुमने इनको, फिर आखिर बहा ही दिया तुमने इनको, चले थे हम इन आंसुओं को सुखाने। शुक्रिया। कि फिर आखिर बहा ही दिया तुमने इनको, चले थे हम इन आंसुओं को सुखाने। और तुम्हारी वजह से ही उजड़ा गुलिस्तान, तुम्हारी वजह से ही उजड़ा गुलिस्तान, चलेंगे अब हम इस वजह को मिटाने, चलेंगे अब हम इस वजह को मिटाने। और आखिर में है कि तुम इसको भी नाराज़गी ना समझना, तुम इसको भी नाराज़गी ना समझना, ये नफ़रत है तुम अपना आना मनाने, ये नफ़रत है तुम अपना आना मनाने। बहुत शुक्रिया। समय हो तो मैं एक कविता और पढ़ देता हूँ। ये पोइट्री है कि तुम अब गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना। ये शीर्षक है इसका। कि वो जो इश्क वफा और प्यार मोहब्बत के तुम किससे सुनाया करती थी, वो जो इश्क वफा और प्यार मोहब्बत के तुम किससे सुनाया करती थी, मुझको विवाह फिल्म का प्रेम और खुद को पूनम बताया करती थी। वो जो इश्क वफा और प्यार मोहब्बत के तुम किससे सुनाया करती थी, मुझको विवाह फिल्म का प्रेम और ख़ुद को पूनम बताया करती थी। अब ऐसी फिल्मी कहानियाँ सुनाकर मुझको परेशान मत करना, कि अब तुम गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना। कि अब तुम गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना। और आगे है कि जब मन चाहा कॉल किया और टाइम पास कर जाती थी, जब मन चाहा कॉल किया और टाइम पास कर जाती थी, प्यार भरा एक लफ्ज़ न कहती घंटों मुझे पकाती थी। कई लोग रिलेट करेंगे कि जब मन चाहा कॉल किया और टाइम पास कर जाती थी, प्यार भरा एक लफ्ज़ न कहती घंटों मुझे पकाती थी। पर अब मुझको वेला समझकर कॉल सुबह शाम मत करना, कि अब तुम गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना। बहुत शुक्रिया। और आगे है कि तुझसे जो सच्ची मोहब्बत की थी, यकीनन मेरा ही कसूर था। ये बात तकरीबन 4-5 साल पुरानी है। कि तुझसे जो सच्ची मोहब्बत की थी, यकीनन मेरा ही कसूर था, शायद इसीलिए वक्त भी मुझ पर सख्ती दिखाने को मजबूर था, शायद वक्त भी इसीलिए मुझ पर सख्ती दिखाने को मजबूर था। पर मेरी मोहब्बत का तमाशा बनाकर मुझे बदनाम सरे आम मत करना, कि तुम गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना। बहुत शुक्रिया। और आखिर की 4 पंक्तियां हैं कि अब मैं कोई निठल्ला निकम्मा नकारा नहीं हूँ, कि अब मैं कोई निठल्ला निकम्मा नकारा नहीं हूँ, एक फरेबी के इश्क में टूट जाऊँ इतना भी बेचारा नहीं हूँ, एक फरेबी के इश्क में टूट जाऊं इतना भी बेचारा नहीं हूं।
तुम बिन जी ना सकूंगा कि तुम बिन जी ना सकूंगा, इस गलत फहमी पर एतबार मत करना कि अब तुम गैर हो गए हो मेरे लिए, अब वापस आने का एहसान मत करना, अब वापस आने का एहसान। बहुत बहुत धन्यवाद।